दोस्तों, रेलवे ने अब आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। दोस्तों, ये एडमिट कार्ड आप रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर या और डेट ऑफ बर्थ को भर करके आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और ये जो लिंक है इसका हमने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं, या तो आप अपने जिस भी आरआरबी से फॉर्म भरा है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जा कर के भी ये डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, जिनका टाइपिंग टेस्ट है उनके लिए एक मेरी सलाह है कि अगर आप पर्याप्त समय है आपके पास, आपके नंबर अच्छे हैं, तो आप दिन भर में 3 या 4 बार ज़रूर बिल्कुल आरआरबी के नोटिफिकेशन के आधार पर टाइपिंग करें। 3 या 4 बार ज़रूर पूरे दिन में मिला करके। आप एक बहुत अच्छी नौकरी पाने वाले हैं, तो ये मोटिवेशन बना लें कि अच्छी सैलरी रहेगी, अच्छी जगह पे पोस्टिंग रहेगी, तो ये कर सकते हैं आप। और बाकी जो जॉब वाले हैं या जो कहीं व्यस्त हैं, वो 2 बार भी करें तो उनके पास समय ही नहीं, तो उन्हें क्या कहा जाए। बाकी आगे ग्रुप डी की भी परीक्षा है, और ये हमने लिंक कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और अपने एग्ज़ाम सिटी को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका एग्ज़ाम सिटी कहाँ गया है। थैंक यू।